ये बिल्ली डेली यहाँ पे आकर के पानी पीती है। इसका यही स्पॉट है, ओखली में पानी पी। ये है मेरी मम्मी का छोटा सा किटी बेला। ये कभी कभी भी घाम ऐसे ही तापती रहती है। और यहाँ से अंदर धुआं चल रहा है, सुबह का नाश्ता बन रहा छोटी सी बेबी किटन है। अभी थोड़ी धूप सेक रही है। धूप सेकने में बरसातों के सीजन में बारिश बहुत होती है, धूप कम ही निकलता है। तो ये थोड़ी सी आराम फरमा रही है और ये यहीं रहती है। इसकी माँ ने पता नहीं क्यों बचपन में इसको छोड़ के कहीं और चली गई। तब से इसकी माँ, मतलब मेरी माँ, इसको देखती है, पाल रही है और उसी के इर्द गिर्द घूमते रहती। जहाँ मेरी माँ रहती है वहीं वो रहता है, वहीं रहता है। और इसकी इतनी बड़ी अच्छी खासियत है कि ये इवन मेरी मम्मी की और बिल्लियाँ भी थी तो वो सब कुछ खा लेती थी, पर ये अगर कुछ भी चीज़ घी से भी बना उसको बिल्कुल ही टच नहीं करती है, खाती नहीं है। इसकी ये खासियत है। और मम्मी बता रही थी कल, मम्मी वो बहुत पारा के गांव गई थी तो ये उधर पीछे पीछे उसके साथ आ गई थी। तो ये भी बच्चों की तरह ही होते हैं, इनको भी लाड़ प्यार की ज़रूरत होती है। इसको बहुत प्यार से मेरी माँ देख संभालती। एक दिन क्या हुआ, शाम तक नहीं आई तो मेरी मम्मी बोल रही थी अभी तक घर पे नहीं आई है, तो इसको खिलाया जाता है और ये खाती है तो होता है, तो इसके साथ रहती है। ये भी कुर्सी में बैठता है, जैसे देखते हैं वैसे बैठता है। यहाँ पे कुर्सी लगा रखी थी, ये नहीं कि नीचे बैठते, इसकी वही आदत। छोटी सी बिल्ली सोच रही है कि ये मेरी माँ है। कितने मासूम होते हैं बच्चे, तो बच्चे होते हैं। खैर अपना
की दो बिल्लियां, कितनी अनोखी, कितनी प्यारी। ये इतना प्यारा साथी मिला मैंने वहां को। ये पता नहीं अचानक कहाँ से एक दिन बिल्ली, छोटी सी बिल्ली है, इसका नाम हमने म्याऊ रख दिया है। अभी हमें कुछ दिन ही हुए आए हुए हैं, 1-2 दिन। और कितना मतलब माँ ने जब मुझे फ़ोन पे बताया था कि एक बिल्ली अपने बच्चे को छोटे से छोड़ के चली गई है, तो उसकी मम्मी नहीं है, उसकी मम्मी उसको छोड़ गई। असल में ये उसकी मम्मी नहीं, ये मेल है, मेल कैट है ये। और कितने उसको ये लग रहा है कि मेरी माँ है वो, मतलब उसको भी इतना एहसास नहीं है, उसको देख रही है वो। उसकी माँ पता नहीं क्यों उसको अचानक से इधर एक दिन छोटे से बच्चे को छोड़ गई, तब से इसको मेरी माँ संभाल रही है हमेशा। उसका अगर वो थोड़ी सी भी लेट हो जाती, कहीं चली जाती है तो लेट आती, तो मेरे बोलते आज उसने खाना नहीं खाया। एक दिन क्या, मैंने फ़ोन पे बात की तो मम्मी ने कहा उसको मैंने आज बहुत कटकाए मतलब डांटा होगा, ऐसा मारती तो नहीं है, कि उसने पूरी रोटियां चितर बितर कर दी है। तो सुधार तो इंसान बचपन से ही करना पड़ता, क्या गलती है क्या, अभी से उसको सुधारोगे तो फिर वो सुधरेगा नहीं। तो मेरी माँ ने बताया कि ये घी वाली चीज़ बिल्कुल नहीं खाती है, अगर आप इसको हलवा वगैरह दोगे ये नहीं खाते, बाकी बिल्लियाँ खा लेती थी। तो हर कोई अनोखा है, मतलब कितनी कदर होती है गांव में हर इंसान की, हर जानवर की, हर एनिमल की बहुत इम्पोर्टेंस रहती है। ये मेरा भाव है जो मुझे सच में अंदर तक गदगद कर देती है, और इतना अच्छा लगता है कि यार हर चीज़ की वैल्यू गांव में ही है। जब मैं इसकी बातें सुनती थी तो इससे मुझे मिलने का बहुत मन करता था, कि मैंने इसको देखा तक नहीं था कि ये कैसी है, और देखा तो ऐसा लगा कि सच में। मोबाइल फोन का